देख सकते हैं भाई, आज ये जॉइंट है, यहाँ से पानी लीकेज कर रहा है। काफ़ी 2 दिन से मालूम नहीं था किसी को, पर आज ये यहाँ मेरे को दिख गया। इतना ऊपर देख सकते हैं, कितना ऊपर है। बहुत कम दिखता है भाई, सापड़ने में बहुत प्रॉब्लम करेगा।